गाइस, आज हम बनाने वाले हैं एगलेस केक विदाउट माइक्रोवेव। सो लेट अस बिगिन। अगर रेसिपी की बात करते हैं तो 1 कटोरी पाउडर शुगर, हाफ कटोरी कर्ड और हाफ कटोरी एडिबल ऑयल में मिक्स करें। इसके अंदर हम 1.5 कटोरी मैदा यूज करेंगे। बेकिंग पाउडर डालेंगे। अगर आपको इसकी कंसिस्टेंसी टाइट लगे तो थोड़ा